अगर आपकी भी माइक की चैन में आवाज़ आती है कुछ इस टाइप की, तो आप इसको दूर कर सकते हैं बड़ी आसानी से। कैसे? या तो इसमें आप यहाँ पे ऑयल डाल दें। ऑयल डालने से क्या होगा कि यहाँ पे लुब्रिकेंट हो जाएगा ताकि आवाज़ नहीं करे, लेकिन ये फिर 2 दिन चलने पे यहाँ से ऑयल हट जाएगा, फिर से आवाज़ करने लगेगा। इसका परमानेंट सॉल्यूशन हम बताते हैं। इसको खोल करके इसमें ग्रीसिंग डाल करके आइए आगे दिखाते हैं आपको। ये मैंने खोल लिया। दूसरा बटन खोल लिया। ये इसका लॉक पिन देख सकते हैं, इसको निकालते हैं आराम से। इसको पैटर्न लगाते हैं, जैसे निकालते हैं। ये निकल गया, इसको निकालते हैं। अब क्या करिए, इसको पूरे इस पॉकेट को पकड़ के बाहर निकालना है धीरे-धीरे। ये देखिए, इसको ऐसे निकालिए तो आगे चलना। ये जो आपको दिख रहा है, यहीं पे हमें जो है ग्रीसिंग करनी है। पहले इसको थोड़ा-सा क्लीन कर लेते हैं, थोड़ा-सा। इसको साफ कर लिया है, देख सकते हैं। थोड़ा इसको इसको थोड़ा-सा इसको बस ज़्यादा नहीं ना, इसको थोड़ा छोटा करेंगे, इसमें वो तेल की आवाज़ नहीं आती है, थोड़ा-थोड़ा। चैन में नहीं, चैन में ग्रीस को यूज़ नहीं करना चाहिए, बस ये शाफ्ट पे यूज़ कर रहे हैं। चैन में हमेशा या तो गियर ऑयल या फिर चैन ल्यूब, और या फिर नया इंजन ऑयल डाल सकते हैं चाहे तो, लेकिन मेरी राय माने तो गियर ऑयल डालिए या फिर चैन ल्यूब। ये लग रहा है, ये थोड़ा-सा ठीक लग रहा है, ठीक। अब जिस तरह इसको खोले थे, इसको उसी तरीके से थोड़ा-सा टाइट लगा है। ये लग गया, ये लग गया। अब आपको दिखाते हैं। अभी लॉक पत्ती भी ना लगाए, आपको दिखाते हैं इसकी आवाज़ चेंज हुई कि नहीं। देखिए चेंज हुई कि नहीं पहले के मुकाबले, देख सकते हैं। ठीक से सुनिए, वो आवाज़ ख़त्म हो गई है, टिक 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 की, अब बस ग्रीस की आवाज़ आ रही है। लॉक पत्ती से इसको लगाते हैं। ये हो गया और ये हो गया। ये फाइनल